मैं आपको साइंस के अकॉर्डिंग दुनिया की सबसे एनोइंग साउंड सुनाऊंगा, जिन्हें आप अगर आखिरी तक सुकून से सुन पाए तो आप एक लेजेंड के कैटेगरी में आते हो। तो सबसे पहले एक फीमेल के चिल्लाने की आवाज, और इससे ज्यादा एनोइंग होता है एक बच्चे के रोने की आवाज। नेक्स्ट, जब कोई नींद में खर्राटे लेता है तो उसके पास मौजूद इंसान तो पागल ही हो जाता है, क्योंकि और ये आवाज किसी का भी दिमाग खराब करने के लिए काफी है। तो कौन सा साउंड आपको सबसे ज्यादा एनोइंग लगा? और यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो आप एक लेजेंड हो, और लेजेंड होने के नाते वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना।